Good morning, students. How are you? Are you fine? Okay. Today we are going to learn about EDF's science lesson. First chapter, knowing my body. Knowing my body means हम अपना body को समझते हैं, body के बारे में जानते हैं. Already we learned about our body, many body parts and the function of our body. Many things we learned in previous classes. Now we are going to learn about the organs in our body. Okay. Our organs. Our body is made up of cells. You know what is cell? Cell is a basic and the smallest unit of the life that can reproduce independently. What is cell? Cell is a basic and the smallest unit of the life that can reproduce independently. It means cell hamara शरीर का सबसे छोटा हिस्सा है. कैसे? वो अपने आप बन जाते, रिप्रोड्यूस करते अपने आप. एक सेल में से दूसरा सेल बन जाते, एक खराब हो गया तो उसके जगह में दूसरा अपने आप आ जाते. ऐसा एक चीज है सेल, हमारा शरीर का सबसे छोटा हिस्सा. ये हिंदी में इसको कोशिका बोलते हैं. ये कोशिकाओं से बनाया हुआ है अपना बॉडी. सेल इज ए बेसिक एंड स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ लाइफ दैट कैन रिप्रोड्यूस इंडिपेंडेंट, दैट इज सेल. देयर आर डिफरेंट काइंड्स ऑफ सेल्स इन अवर बॉडी. The same kind of cells join together to form a tissue. There are many kinds of cells in our body. Same kind of cell join together form a tissue. Tissue means एक तरह अनेक तरह की cell अपना कोशिकाएं अपना body में है. उसमें एक तरह की सेल एक साथ जुड़ के टिश्यू बन जाते हैं, इसको बोलते हैं टिश्यू. सिमिलरली ए ग्रुप ऑफ डिफरेंट टिश्यूज फॉर्म आन बॉडी. ए ग्रुप ऑफ डिफरेंट टिश्यूज फॉर्म आन ऑर्गन. ऑर्गन मीन्स अंग. सबसे पहले सेल है, एक जैसा सेल कई सेल एक साथ जुड़ के टिश्यू बन जाते हैं. कई टिश्यू एक साथ बन के अपना ऑर्गन बन जाते हैं. समझ में आया? ए ग्रुप ऑफ डिफरेंट टिश्यूज फॉर्म आन ऑर्गन दैट परफॉर्म ए पर्टिकुलर फंक्शन. मेनी ऑर्गन्स वर्क टुगेदर टू फॉर्म आन ऑर्गन सिस्टम. ऑर्गन सिस्टम मीन्स मेनी ऑर्गन्स वर्क टुगेदर फॉर्म आन ऑर्गन सिस्टम. पहले हम सेल क्या देखा, हमारा शरीर का जो जीवन होता है उसका सबसे छोटा हिस्सा. उसी तरह अनेक सेल एक साथ जुड़ के टिश्यू बन जाते हैं. ये टिश्यूज कई टिश्यूज एक साथ जुड़ के ऑर्गन बन जाते हैं. कई ऑर्गन्स एक साथ काम करेंगे तो तब ऑर्गन सिस्टम बन जाते हैं. समझ में आया? वन मोर टाइम आई विल रिपीट.
listen carefully. Okay? Cell is a basic and the smallest unit of life that can reproduce independently. There are different kinds of cells in our body. The same kind of cells join together from a tissue. A group of different tissues form an organ that perform a particular function. Many organs work together to form an organ system. Understand? In this paragraph, we learned about the cell and the tissue, organ and the organ system. These four points are here. You read the paragraph very carefully and you will understand more. Our body has external and internal organs. Hamare sharir mein kai ang hote hain. Organs, our body has external and internal organs. Apna sharir mein bahar dikhte aisa अंग भी है और बाहर से दिखते नहीं ऐसा अंग भी है. ये है एक्सटर्नल ऑर्गन्स द इंटरनल ऑर्गन्स. वी लर्न अबाउट दिस मोर. एक्सटर्नल ऑर्गन्स आर प्रेजेंट ऑन द सरफेस ऑफ द बॉडी. एक्सटर्नल ऑर्गन्स आर प्रेजेंट ऑन द सरफेस ऑफ द बॉडी के बाहरी भाग में हम जो दिख सकते हैं वही भाग है एक्सटर्नल ऑर्गन्स लाइक आईज, ईयर्स, नोज, हैंड्स, लेग, हेड. ये दिखते कैसा है? दिखते है क्या? हाँ, ये सारे दिखते हैं. वी कैन सी दिस पार्ट्स. दिस organs are called external organs. External organs means बाहर का अंग. बाहर से जो अंग दिखते हैं वो ये external organs. And some parts are inside our body. कुछ भाग अपना शरीर के अंदर. Organs like brain, heart, lungs, liver, stomach, intestine, kidney, like these organs are called internal organs. ये चीज़ हम बाहर से दिखते हैं. अपना सिर के अंदर brain है. Brain is inside the head. But we can't see. We cannot see. We know brain is here. We cannot see with our eyes. That is internal organ. And here is heart. We can feel the beat of heart also, but we cannot see. And lungs. We know we breathe with our lungs, but we cannot see with our eyes. These organs are called the internal organs. Now we will learn about these organs. First of all, external organs. The organs that are visible to us are called in external organs. The organs that are visible to us are called the external organs. Understand? बाहर से जो दिखते हैं वही अंग को बोलते हैं external organs. Like shoulders, head, arm, feet, and many other body parts. These are called the external body parts. The external organs like eyes, nose, ears, tongue, and skin are together known as sense organs. These are also external organs. What are they? Eyes, ears, nose, tongue, and skin together called known as sense organs.
We learn about, already we learn about the Sogyan Sunday's function in previous classes. Remember? Okay. These are external organs. Understood? Okay. Next, internal organs. Organs that are inside the body and cannot be seen directly are called internal organs. What is internal organs? Organs that are inside the body. Apana body ke andar and cannot be seen directly are called internal organs. Internal organs ko seedhe apne aankhon se dikh nahi sakte. Ye hai internal organs. Understood? Lungs, kidney, brain, stomach, heart. These are internal organs. Now we will learn about the internal organs. First of all, brain. Have you ever wondered how we solve a mathematical problem? In maths, we have to solve the problems. Okay. You know how is it happen? It is one of the several activities that our brain help us perform. It is one of the several activities. Brain बहुत सारा काम करते हैं. उसमें से एक है हम जो maths का questions solve करते हैं. The brain help us think and remember events. Solve problems, make decisions, and communicate our feelings and thoughts. That is the work of brain. What are they? The brain help us think and remember events. Think. हम अपना brain से सोचते हैं, think, and remember events. जो बात पहले हो गया, उसको हम याद रखते हैं. ये किसका काम है? वो ब्रेन का एंड सॉल्व प्रॉब्लम्स. जो सवाल होता है वो सवाल को हल करते हैं. ये भी ब्रेन का काम है. एडिशन, सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लिकेशन, डिवीजन, ये सारे हम ध्यान किया. ये कैसे करते हैं? ये अपना ब्रेन हमको मदद करते हैं, हेल्प करते हैं इसमें. एंड मेक डिसीजन. जो कुछ प्रॉब्लम होता है तब उसमें हम क्या फैसला करना है, ये इसके लिए भी अपना ब्रेन हमको हेल्प करते हैं डिसीजन बनाने के लिए. एंड कम्युनिकेट और फीलिंग्स एंड थॉट्स. कम्युनिकेट अपना जो मेरा मन का विचार आपको समझाने के लिए, ये ब्रेन का काम है. और फीलिंग्स, अगर मैं खुश है तो मैं ये खुशी आपको शेयर कर सकते हैं आपके साथ. हम खुश रहते हैं तो हम सब हंसेंगे, ऐसे करते हैं क्या? ये सारे ब्रेन का काम. और अगर हम दुख है तो अपना दुख भी दूसरों को बता सकते हैं. ये कैसे? इसके लिए भी हमारा ब्रेन को हेल्प करते हैं. एंड देन थॉट्स, अपने मन का विचार वो भी दूसरों को हम बता सकते. ये सारे कामें ब्रेन हमको मदद करते हैं. कौन से कामें मदद करते हैं? द ब्रेन हेल्प अस थिंक एंड रिमेंबर इवेंट्स, सॉल्व प्रॉब्लम्स, मेक डिसीजंस एंड कम्युनिकेट अवर फीलिंग्स एंड थॉट्स. इट कंट्रोल्स मसल मूवमेंट. ब्रेन का दूसरा एक काम है कंट्रोल मसल मूवमेंट्स. हमारा बॉडी में कितना मसल्स है? How many muscles are there in our body? There are more than 600 muscles in our body. So, it control our movements. अपना खाते से खोलना चाहिए तो हम खोलेंगे, खोलना चाहिए तो खोलेंगे, और चलना चाहिए तो हमारे पैर को कंट्रोल करते हैं, हंसना चाहिए तो हंसेंगे, और गुस्सा करना चाहिए तो वो भी हम करते हैं, अपने फ्रेंड से समझते हैं, फोन भी करते हैं हम ऐसे. ये सारे मसल्स का काम. ये मसल्स अपने मूवमेंट को कंट्रोल करते हैं.
The brain controls voluntary action like clapping, reading, and eating. It also controls involuntary actions like breathing and blinking. Brain और कुछ कामें हमको मदद करते हैं voluntary actions. Voluntary actions means हम करना चाहिए तो हम करेंगे. वो ये clapping. जब हमको clap करना चाहिए थे तब हम हमारे हाथ को ऐसे करते. ये दोनों हाथ ऐसे करने के लिए brain hands को order दे देते हैं तब हम clapping करते. हमको नहीं चाहिए तो हम नहीं करेंगे. ऐसा कामें वॉलंटरी एक्शंस. रीडिंग, बुक पढ़ना चाहिए तो हम बुक खोलेंगे, बुक के अंदर देखेंगे, फिर ऐसे रीडिंग करेंगे. अगर नहीं चाहिए तो हम रखेंगे. ये है वॉलंटरी एक्शन. एंड ईटिंग, खाना चाहिए तो हम खाएंगे, नहीं तो कोई जबरदस्ती खिलाए तो हम नहीं खाते. हमको भूख लगते हैं तब हम खाते हैं पीते हैं. ये सारे जब हमको मन करते हैं तब हम करते हैं. ये है वॉलंटरी एक्शन. एंड नेक्स्ट इनवॉलंटरी एक्शन. इनवॉलंटरी एक्शन लाइक ब्रीथिंग एंड ब्लिंकिंग. ब्रीथिंग, हम सांस लेते हैं, सांस लेते हैं हम सबको पता है, लेकिन इसके लिए हम कुछ करते हैं? सांस लेने के लिए हमारा कुछ काम नहीं, वो अपने आप करते रहते हैं, होता रहता है. ये है इनवॉलंटरी एक्शन. इसमें हमारा कुछ भी हिस्सा नहीं, हमारा मदद से नहीं, वो अपने आप चलता है. और ब्लिंकिंग, अपना आईज हम ऐसे ब्लिंकिंग करते हैं ऐसे, तब ये कुछ अचानक कुछ अपना आईज में डस्ट वगैरह आ जाएगा तो हम बोलते हैं आंखों को बंद करने के लिए. हम नहीं बोलते, हवा आते है मिट्टी उड़ते है तो अपने आप अपना आईज बंद हो जाते हैं. ये इनवॉलंटरी एक्शन. इसके इसलिए इसमें अपना कुछ काम नहीं, ये ऑटोमेटिकली चलता है. द ब्रेन कंसिस्ट ऑफ थ्री मेजर पार्ट्स. ये ब्रेन का काम क्या क्या है हमने देखा था. अभी ब्रेन का स्ट्रक्चर में देखेंगे ब्रेन का क्या क्या भाग होते हैं. थ्री मेजर पार्ट्स, तीन भाग होते हैं ब्रेन का. सेरेब्रम, सेरेबेलम एंड मेडुला ओब्लॉन्गेटा. विचार दे थ्री पार्ट्स, सेरेब्रम, सेरेबेलम, मेडुला ओब्लॉन्गेटा. फॉलो मी. सेरेब्रम, सेरेबेलम एंड मेडुला ओब्लॉन्गेटा. दीस थ्री पार्ट्स आर द parts of brain. First cerebellum. Now we will learn about the cerebellum. It is the largest part of the brain. Cerebrum is the largest part of the brain. It enables us to think, imagine, react to messages from our sense organs and remember information. What are they? Cerebrum enables us to think, सोचना, imagine, जो भावना करते हैं. अभी हम क्लास में पढ़ते हैं, हम वो ऐसे सोच सकते हैं, अभी मैं एरोप्लेन में बैठ गया और आसमान में उड़ रहे हैं. अभी क्लास में बैठे बैठे हम ये सोच सकते हैं. हाँ, ये है इमेजिनेशन. एंड रिएक्ट टू मैसेजेस, जो मैसेज आते हैं उस हिसाब से हम उसको रिएक्ट करते हैं. अगर वो सेंस ऑर्गन्स रिएक्ट करते हैं, मतलब अगर यहाँ पे मॉस्किटो आ गया, आपने बल दिया, दिखते नहीं मॉस्किटो, इधर बैठे तो हम दिखते नहीं, फिर मॉस्किटो काटेगा तब हमको दर्द महसूस हो जाएगा. तब क्या करेंगे, सेरेब्रम मैसेज दे देंगे किसको, हैंड को. हैंड को मैसेज दे देंगे, क्या क्या दे देंगे, इधर कुछ लग रहा है मारो. ऐसे हम बिना देखे भी हम मारते मच्छर को, और फिर हम उसे कपड़े, फिर हमको बिजली होगा, फिर अपना फिंगर को ऐसे दे देंगे स्क्रैच करो इधर. ऐसे भी
हाँ, ये सारे मैसेज कहाँ से आते हैं? ये मैसेज सारे ब्रेन से आते हैं। हम ये मैसेज के हिसाब से हम रिएक्ट करते हैं। मैसेज ब्रेन क्या क्या मैसेज दे देते हैं, हाथ को दे देते हैं, पैर को दे देते हैं, आइस को दे देते हैं, ऐसे ये मैसेज के हिसाब से हम इसका रिएक्शन देते हैं। ये भी सेरेब्रम का काम है। एंड रिमेंबर इंफॉर्मेशन, हम अपना जो बात अपने पास है वो याद रखते हैं। अभी लर्न करते हैं अपना लेसन में कई चीजों, ये किस लिए बैठते हैं? ये सेरेब्रम का काम है। इसलिए अपना सुर को बहुत ध्यान से संभाल के रखना है। ये सुर को कुछ हानि नहीं होना चाहिए। अगर कुछ हो गया तो ये काम नहीं करेगा, फिर परेशान। इसलिए अपना सुर को हम बहुत ध्यान से संभाल के रखना है। ये ब्रेन इतना अच्छा हड्डी के अंदर अच्छा पाइपिंग करके रखा है, हैं भगवान ने ऐसे बनाया। इसका इतना महत्वपूर्ण चीज है, ये खराब नहीं होना चाहिए। हम भी इसको ऐसे संभाल कर, समझ में आया? नेक्स्ट सेरिबल, सेरिबल इट इज लोकेटेड बिलो द सेरिब्रम में सबसे ऊपरी भाग सेरिब्रम, इसके नीचे का हिस्सा है सेरिबल। इट कंट्रोल्स आवर मसल्स मूवमेंट एंड दे हेल्प इन फिजिकल बैलेंस। व्हाट इज द ड्यूटी ऑफ सेरिबलम? इट कंट्रोल्स आवर मसल मूवमेंट, मसल का मूवमेंट करने के लिए हाथ में, पैर में और अपना फेस में, हर जगह में मसल होते हैं। हाउ मेनी मसल्स? देयर आर मोर देन 600 मसल्स। सेरिबेलम कंट्रोल्स दिस ऑल मसल्स एंड देयर हेल्प्स मेंटेन फिजिकल बैलेंस। फिजिकल बैलेंस मीन्स हम ऐसे सीधे खड़े होते हैं, हम खड़े खड़े गिरते नहीं, हम खड़े खड़े गिरते नहीं, और ये हम हमारा बॉडी का बैलेंस होता है। इसलिए इसलिए बॉडी से सीधे खड़े होते हैं, बैठते चलते दौड़ते, ये सारे समय अपना बॉडी का बैलेंस मेंटेन करते हैं। जो पोजीशन में है वो पोजीशन मेंटेन करते हैं। ये किसका काम है? इट इज द ड्यूटी ऑफ सेरिबल। एंड नेक्स्ट मेडुल्ला ओब्लॉन्गा। मेडुल्ला ओब्लॉन्गा द थर्ड पार्ट, फर्स्ट ऑफ ऑल सेरिब्रम, आफ्टर दैट सेरिबेलम, एंड द थर्ड पार्ट इज मेडुल्ला ओब्लॉन्गा। इट इज लोकेटेड अबव द नेक एंड कनेक्ट्स द ब्रेन विद द स्पाइनल कॉर्ड। अपना ब्रेन का सबसे नीचे का इधर होता है मेडुल्ला ओब्लॉन्गा। ये नेक से जुड़ा हुआ है, ये ब्रेन और इधर कनेक्शन होता है। एंड ये स्पाइनल कॉर्ड अपना रीढ़ की हड्डी होता है नीचे की, नीचे तक, हाँ उसके अंदर से नीचे तक आ जाती है। इट कंट्रोल्स ब्रीथिंग, हार्ट फंक्शन, डाइजेशन एंड सो ऑन। मेडुल्ला ओब्लॉन्गा का ड्यूटी क्या है? व्हाट आर द ड्यूटीज? कंट्रोल्स ब्रीथिंग, ब्रीथिंग कंट्रोल करते हैं। हम सांस लेते हैं, हम इसमें कुछ हमारी तरफ नहीं करते हैं, ये मेडुल्ला ओब्लॉन्गा कंट्रोल करते हैं। एंड हार्ट फंक्शन, जब हम जन्म होता है तब उससे अपना हार्ट चलता है, जब मरने के समय तक एक बार भी रुकते हैं, ऐसा एक ऑर्गन है हार्ट। अपने ये लेफ्ट ऐसे हाथ लगा के देख लो, तब महसूस होता है हमको हार्ट बीट है। इसके बारे में और हम आगे लर्न करेंगे। ये कंट्रोल करते हैं, कौन कंट्रोल करते हैं? मेडुल्ला ओब्लॉन्गा। एंड डाइजेशन, डाइजेशन मीन्स हम जो खाना खाते हैं, पानी पीते हैं, जूस पीते हैं, दूध पीते हैं, अलग अलग तरह की सारी चीजें हम ले लेते हैं। इसका डाइजेशन इसके स्टमक में जाके इसका पूरा जो जो उससे चाहिए वो सारे पीस पीस के बॉडी ले ले, इसको बोलते हैं डाइजेशन। ये सारे काम को कौन कंट्रोल करते हैं? मेडुल्ला ओब्लॉन्गा। व्हाट आर द ड्यूटीज? ब्रीथिंग, हार्ट फंक्शन एंड डाइजेशन एक्सेट्रा।
It keeps our brain active even during sleep. ये दूसरा एक इम्पोर्टेंट काम है. It keeps our brain active even during sleep. हम सो जाते हैं तब हमारा पूरा बॉडी ऐसे कैसे हम क्या करते हैं हमको पता नहीं, लेकिन उस समय भी अपना ब्रेन को जगने के लिए कौन मदद करते हैं, मेडुला ओब्लॉंगा. अगर हम सोते रहते हैं लेकिन हमारा दिमाग हमारे ब्रेन सोते नहीं, ये इसको मदद करते हैं मेडुला ओब्लॉंगा की वजह से ये काम चलता है. नेक्स्ट और हार्ट, इंटरनल ऑर्गन में नेक्स्ट हार्ट. हार्ट मालूम है हार्ट, ये पिक्चर में देखना हार्ट. द हार्ट इज ए मस्कुलर होलो स्ट्रक्चर लोकेटेड इन द चेस्ट स्लाइड्स क्लीन टुवर्ड्स द लेफ्ट. व्हाट इज दैट? द हार्ट इज ए मस्कुलर होलो स्ट्रक्चर. वो हार्ट में जो मसल्स होते हैं, ये मसल को बोलते हैं कार्डियक मसल्स. हार्ट का मसल को बोलते हैं कार्डियक मसल्स. ये मसल से बनाया हुआ है और होलो स्ट्रक्चर, अंदर स्पेस होते हैं, जगह होते हैं, होलो होते हैं, अंदर खाली जगह होते हैं. एंड लोकेटेड इन चेस्ट, चेस्ट में रहते हैं, छाती पे रहते हैं. कहाँ? थोड़ा सा लेफ्ट से, सीधे बीच में नहीं राइट में, लेफ्ट साइड में. ये है हार्ट. द हार्ट इज द साइज ऑफ योर फिस्ट. हाथ ऐसे पकड़ो, ऐसे पकड़ो. कितना कितना है? इतना है अपना हार्ट. हाँ, माय हार्ट इज दिस साइज. एंड यू फोल्ड योर फिंगर्स अंडर, फोल्ड लाइक दिस योर हैंड. एंड देन दिस इज द साइज ऑफ योर हार्ट. अंडरस्टैंड? अपने अपने हाथ को ऐसे मोड़ के पकड़ के देखो अपना हार्ट कितना बड़ा है. इतना होता है अपना हार्ट. एंड इट पंप्स ब्लड टू ए सिस्टम ऑफ ब्लड वेसल्स. हार्ट के अंदर ब्लड होता है, हमारा पूरा बॉडी में भी ब्लड होता है. ब्लड मीन्स खून. खून होता है ना? हाँ. थोड़ा फिंगर कट जाएगा तो खून आ जाता है. विच इज द कलर? रेड. द ब्लड इज रेड, यू नो. एंड देयर इज ब्लड वेसल्स. अपना हार्ट से पूरा शरीर में गुजरा हुआ जो खून बहते रहते हैं उसको बोलते हैं ब्लड वेसल. The blood vessel carry blood from the heart to other parts of the body are known as artery. The blood vessels that carry blood from the heart to the other parts of the body are known as arteries. What is arteries? Arteries means हृदय के अंदर से पूरा बॉडी के सारे भाग में खून बहके जाते हैं जो, हाँ, वो आर्टरी के द्वारा बहते हैं उसको बोलते हैं ब्लड वेसल. उसका अलग से नाम है आर्टरी. हार्ट से बॉडी का सारे भाग में जाते हैं. द ब्लड वेसल्स दैट ब्रिंग ब्लड बाइंड टू द हार्ट फ्रॉम द अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी आर नोन एज वेन्स. अपना शरीर में ऐसे देखेगा तो पता चलते हैं वेन्स अंदर आर्टरीज. शरीर से वापस अपना हार्ट में ब्लड जाते हैं वो है वेन्स. हार्ट से शरीर में जाते हैं वो है आर्टरीज. टू टाइप्स के ब्लड वेसल्स. द ब्लड वेसल्स दैट ब्रिंग ब्लड बाइंड टू द हार्ट फ्रॉम द अदर पार्ट्स ऑफ द बॉडी आर नोन एज वेन्स. व्हेन द हार्ट बीट्स इट मेक द साउंड लेफ्ट डब. पुट योर हैंड हियर द लेफ्ट साइड ऑफ योर चेस्ट एंड देन फील अबाउट द हार्ट बीट. डू लाइक दिस.
Did you feel something? Ah, there is a sound. Lap, dub, lap, dub. I say sound of the muscles. During exercise, our heart naturally beats faster to supply blood to our muscles. जब हम एक्सरसाइज करते हैं, भागते हैं, दौड़ते हैं, और ज्यादा काम करते हैं, तब हम क्या करते हैं? अपना ब्लड हार्ट ज्यादा जल्दी धड़कने लग जाता है। ये किसलिए? Beats faster to supply blood to our muscles. हमको जब हम काम ज्यादा करते हैं, तब अपना मसल को ज्यादा ब्लड दी चाहिए। ये ज्यादा ब्लड पहुंचाने के लिए हार्ट क्या करते हैं जल्दी जल्दी पंप करते हैं ये है हमारा हार्ट बीट फास्ट द मोर इंटेंसिव वी एक्सरसाइज द फास्टर और हार्ट बीट्स ये हार्ट बीट एक्सरसाइज करने के टाइम हमारा हार्ट बीट ज्यादा होता है समझ में आया डू यू अंडरस्टैंड अबाउट द हार्ट First of all, we learn about the brain, and second one, heart. Brain control our whole body, and heart pump blood to our body. Even heart brain damage हो गया, तब हम नहीं बनेंगे. Brain काम नहीं करेगा तो हम नहीं बनेंगे, पड़े रहेंगे. कुछ काम हम वो खड़े हो नहीं सकता हम वो होश भी नहीं है ऐसा कुछ नहीं ऐसे हाल में हम पड़े रहे बट हर्ट बंद हो गया तो हर्ट अपना काम नहीं करेगा तो हर्ट अपना काम बंद किया तो फिर हम जिंदा नहीं रहेंगे ऐसा महत्वपूर्ण है पार्ट है हर्ट ब्रेन डैमेज हो गया तो फिर भी हम जिंदा रहते हैं हमसे कुछ काम नहीं होगा लेकिन हर काम नहीं करेगा तो हम पूरा हमारा सारे जिंदगी खत्म हो जाते ऐसा इंपॉर्टेंट पार्ट है हर्ट नेक्स्ट लंग्स द लंग्स आर टू सैक्स प्लेस्ड इनसाइड द चेस्ट कैविटी द लेफ्ट लंग इज स्लाइटली स्मॉलर देन द राइट लंग लंग्स अपना फेफड़ा ये दो बल दो है दोनों साइड में और ये लेफ्ट साइड का थोड़ा सा राइट साइड से थोड़ा सा छोटा है लेफ्ट साइड का लंग्स लंग्स हेल्प अस ब्रीद हमको सांस लेने के लिए लंग्स हेल्प करते हैं द filter oxygen when we breathe in and expel carbon dioxide when we breathe out when we breathe in the filter oxygen take the lungs and when we breathe out the carbon dioxide will go out it is the duty of lungs lungs ka kaam हम सांस ले लेते हैं तब अंदर जो एयर जाते हैं उसमें से ऑक्सीजन लंग्स ले लेते हैं और ब्रीथ आउट जब हम सांस को निचोड़ते हैं तब कार्बन डाइऑक्साइड बाहर जाते हैं कौन सा हम सांस लेने में यूज करते हैं ऑक्सीजन ले लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ देते हैं ब्रीथ इन ऑक्सीजन एंड ब्रीथ आउट कार्बन डाइऑक्साइड नेक्स्ट स्टमक व्हेन वी ईट फूड इट पासस फ्रॉम आवर माउथ टू ए पाइप लाइक स्ट्रक्चर कॉल्ड फूड पाइप व्हेन वी ईट वी यूज आवर माउथ फ्रॉम द माउथ द फूड गोस इनटू ए पाइप लाइक स्ट्रक्चर फ्रॉम हियर टू हियर इट इज कॉल्ड अ फूड पाइप The food pipe empties the food into a J-shaped sac called the stomach. The end of the food pipe, there is a small pipe
it is J shape, and the food goes to the stomach. It is an elastic organ located in the upper abdomen. Upper abdomen, पेट के ऊपर की हिस्सा, उसमें है ये स्टमक. ये थोड़ा इलास्टिक जैसा है, इलास्टिक ऑर्गन. इलास्टिक आपको मालूम है क्या है? जो रबर जैसा, जो हम खींचेगा तो बड़ा हो जाएगा, छोड़ने का तो पानी की तरह बन जाते हैं. ये है इलास्टिक. और स्टमक ऐसा एक इलास्टिक ऑर्गन है, वो बड़ा भी रहता है, बड़ा भी रहता है, छोटा भी रहता है, ऐसा. इट स्टोर्स एंड टर्न्स फूड विद इट्स स्ट्रॉन्ग मसल्स. स्टोमक में मसल है, वो स्ट्रॉन्ग मसल, बहुत मजबूत मसल है. ये स्टोमक के अंदर जो हम खाना खाते हैं, वो खाने को ऐसे पीस पीस के सॉफ्ट बना रहे. It breaks the into tiny particles and these that makes it the digestive juice produced inside the stomach. Stomach के अंदर जो पचाने के लिए special juice भी produce करते हैं. जो हम खाना खाते हैं वो खाने को अच्छे से पीस के पीस करते हैं, उसमें digestive juice भी मिला देते हैं. तब अपना फूड के अंदर से हमारा बॉडी को क्या क्या चाहिए वो सारे बॉडी ले लेते हैं. देन द फूड इज रिलीज्ड इनटू द स्मॉल इंटेस्टाइन फॉर फर्दर डाइजेशन. स्टमक के अंदर ये पूरा अच्छे से पीस के जो डाइजेस्टिव जूस मिक्स करके दूसरा हिस्से में भेज देते हैं ये स्मॉल इंटेस्टाइन. उसमें जाके वो अब्सॉर्ब करते हैं अपना बॉडी को, इसमें से जो विटामिन मिनरल सारे बॉडी ले लेते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में करते हैं. अंडरस्टैंड स्टमक फ्रॉम माउथ टू स्टमक. वी यूज माउथ टू ईट अवर फूड एंड द फूड goes to the food pipe and the last reach in the stomach. Next, kidneys. The kidneys are bean shaped organ in the abdominal region. Abdominal region में kidneys ऐसा होता है bean shape. जो राजमा देखते हैं, राजमा हम सब्जी में जाते हैं उससे, हाँ उसी शेप में है अपना किडनी. दो किडनियां होते हैं, देयर आर टू किडनीज. वी हैव टू किडनीज, वन ऑन द राइट साइड एंड अनदर ऑन द लेफ्ट साइड. एक राइट साइड में होता है, दूसरा लेफ्ट साइड. द राइट किडनी इज स्लाइटली स्मॉलर देन द लेफ्ट वन. लेफ्ट वन से थोड़ा छोटा लग रहा है राइट वाला. Kidneys filter and remove excess salt and water from our body in the form of urine. What is the duty of kidney? Kidney मतलब अपना शरीर का छलनी मानते हैं. छलनी मालूम है? छलनी जो हम चाय बना के छानते हैं, हाँ ऐसे. वो चाय के अंदर जो चाय पत्ते होते हैं और हम जो कुछ डालते हैं इलायची वगैरह, वो सारे छान के बाद हम चाय भी नहीं देते. चाय तो ऐसे हम पीते हैं, इसके अंदर जो चीजें वो छान के हम निकालते हैं. उसी तरह अपना ब्लड में जो जो गंदगियां होती है, जो हमको नहीं चाहिए ऐसा चीज, ज्यादा पानी होता है वो, और जो कुछ साल्ट वगैरह वो ज्यादा होता है, वो किडनी छान छान के सही करते हैं, शुद्ध करके वापस हार्ट में भेज देते हैं. ये किडनी को अपना बॉडी का छलने मानते हैं. ये किडनी ऐसा काम करते हैं अपना ब्लड को
शुद्ध करते हैं, शुद्ध करके वापस हार्ट में भेज देते हैं। अगर अपना किडनी खराब हो गया तो ये प्रोसेस नहीं चलेगा, ये छानने का काम नहीं चलेगा, फिर अपने बॉडी में सूजन हो जाएगा, यूरिन जाते नहीं, बाथरूम जाने को दिक्कत होता है, ऐसा प्रॉब्लम होता है। ये ऐसा एक महत्वपूर्ण काम ये किडनी हमको करते हैं, इसलिए किडनी को ध्यान से रखने के लिए हम खूब पानी पीना चाहिए। अभी गर्मी का समय है, खूब पानी पीना चाहिए ताकि अपना किडनी अच्छे से काम करेंगे, अपना बॉडी स्वस्थ रहेगी। अभी हम और कुछ विचार करेंगे। Here are some tips to keep our organs healthy। अपना कई organ के बारे में हम अभी लर्न किया, सुना, इसके बारे में और थोड़ा बताना चाहते हैं। Play both indoor and outdoor games such as crossword, riddles, football, cricket। अपने बॉडी को फिट करने के लिए प्ले इंडोर गेम एंड आउटडोर गेम, अंदर का खेल भी है बाहर का खेल भी है, ये दोनों हमारे लिए जरूरी है। ये अच्छे से खेल करो, क्या क्रॉसवर्ड, राइडल्स, फुटबॉल, क्रिकेट एक्सेट्रा। ओके, नेक्स्ट, एक्सरसाइज रेगुलरली इन प्लेस वेयर यू कैन गेट फ्रेश। हाँ, एक्सरसाइज करना है ऐसा जगह में तो अच्छा हवा खूब मिलते हैं, ऐसा जगह में एक्सरसाइज करना। ड्रिंक प्लेंटी ऑफ वाटर, खूब सारा पानी, जितना पानी पी सकते हैं उतना पानी पी, उससे हमारा किडनी साफ रहेगा, अपना ब्लड भी शुद्ध रहेगा। ये फ्रेश फ्रूट्स वेजिटेबल्स एंड डेयरी प्रोडक्ट्स, फ्रेश फ्रूट एंड वेजिटेबल्स अपना खाने में खूब लगता, इसमें से हमारा बॉडी को जो बीमारियों को रोकने का काम इम्यूनिटी मिलते हैं। Eat foods that rich in fiber such as cereals, grains and bread to keep our organs healthy. Fresh fruit and vegetables, cereals, grains, ये सारे खाना है अपना बॉडी हेल्थी होने के लिए, अपना सारे organs हेल्थी होने के लिए। Rest and sleep well for at least 8 minutes in a day. एक में कम से कम 8 घंटे सो जाओ। ये स्कूल में पढ़ने वाला बच्चों के लिए, स्कूल में नहीं जो पढ़ाई करने वाला कोई भी, बड़े छोटे कोई भी, सभी को कंपल्सरी है 8 मिनट्स स्लीप, तब अपना दिमाग फ्रेश रहेगा, अपने काम अच्छे से हो जाता है। अंडरस्टैंड एंड रीड द लेसन 5 times। And I will include the new words, fill in the blanks, true or false, question answer, everything with it. And you learn the new words, first of all, daily 10 words, you learn the row, काफी वर्ड्स है इसमें, there are 45 words, एक भी नहीं छोड़ना। यू फॉलो मी, आई एम रीडिंग द वर्ड्स, यू ऑल्सो रीड लाउडली विद मी, ओके। FUNCTION, function, organs, organs, RECOGNISING, recognizing, CELLS, cells, TISSUE, tissue, RECODUCE, reproduce, INDEPENDENTLY, independently, external, external, detail, detail, brain, brain, internal,
internal, control, control, events, events, problem, problem, provide, provide, decision, decision, voluntary, voluntary, involuntary, involuntary, cerebrum, cerebrum, cerebellum, cerebellum, medulla, oblongata, oblongata, medulla oblongata, spinal, spinal, cord, spinal cord, heart, MUS, CULAR, muscular, HOWW, hollow, FIST, fist, BLWD, blood, BESSEL, vessel, blood vessel, INTENSELY, intensely, HEART, heart, BEAT, beat, heart beat, OXYGEN, oxygen, CARBON, carbon, DIO, oxide, carbon dioxide, EXPEL, expel, STOMACH, stomach, FWD food, PIPA, pipe, food pipe, ABDOMEN, abdomen, CHURNAL, chums, PARTICLES, particles, DIGESTIBE, digestive, RENLASTD, release, SMALL, small, INTESTINE, intestine, small intestine, KID, any bias, kidneys, BEAD, SHAPED, shape, beard shape, FILTER, filter, EXCEWS, excess, URINE, urine. Understand? The name is verse 10 and daily. 10 words को रोज याद करना। जब तक पूरा याद हो जाएगा तब तक ये लेसन को रीडिंग करते रहो। कितना बार रीडिंग करेगा उतना जल्दी से हमको ये समझ में आएगा, याद करने में आसान होता है। ओके, नाउ यू कैन रीड द लेसन एंड देन लेट्स टेन नंबर्स एंड exercise, rhymes, true, false, question, answer, building, attached to the PDF, like diary. Okay, you learn this very well. And thank you and have a